बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू बानूरा किचन। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। तो जी व्यूअर्स, जैसा कि आपको पता है कि सर्दियां स्टार्ट हो चुकी हैं। सर्दियों में बच्चों बड़ों सबको नजला जुकाम होता है, खांसी आती है, जिससे इंसान मेडिसिन वगैरह खाता है लेकिन उसे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन आज जो मैं आपकी रेसिपी लेके आई हूँ वो खास सर्दियों के लिए है। आज मैं आपको बताऊंगी कि सर्दियों में आप कहवा बनाएं, वो पिए, उससे आपको बिल्कुल भी नजला जुकाम नहीं होगा। और बहुत ही थोड़ी सी चीजों से वो कहवा बनने वाले हैं जो घर में मौजूद होती हैं। हर किचन में वो चीजें मौजूद होती हैं। तो ये देखें, ये वो चीजें हैं, इनका आप कहवा बनाएं, कहवा बना के बच्चों को भी पिलाएं, खुद भी पिए। ये गुड़ से मैं बना रही हूँ, लेकिन अगर आप चीनी वाला बनाना चाहते हैं तो आप गुड़ की बजाय इसमें चीनी भी डाल सकते हैं। और अगर ज्यादा टेस्ट लेना चाहते हैं तो आप इसमें लेमन भी डाल सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट। तो जी व्यूअर्स, इसे बनाने के लिए गुड़ मैंने लिया है, एक छोटा पीस लिया है। पुदीने के पत्ते लेंगे 6 से 7 अदद, छोटी इलायची लेंगे 2 अदद, 2 टुकड़े लेंगे अदरक के, सौंफ लेंगे ½ टीस्पून, पानी लेंगे ½ लीटर। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। पैन लेंगे, इसमें सबसे पहले डाल देंगे पानी। इसमें ये जरूरी नहीं होता कि जब तक पानी बॉयल होगा उसके बाद इसमें चीजें डाली जाएंगी। हम इसके साथ भी ये सारी चीजें डाल सकते हैं, लेकिन गुड़ सबसे लास्ट में डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छी तरह मिक्स कर दें। अब इसे कुक करेंगे कि ये तकरीबन 2 कप रह जाए। साथ इसमें गुड़ भी डाल देंगे। तो जी व्यूअर्स, ये देखें हमारा कहवा तैयार हो गया है। अब हम इसे कप में डाल देंगे। तो जी व्यूअर्स, बहुत ही टेस्टी हमारा कहवा तैयार है। आपने देखा है, ये बहुत टेस्टी बनते हैं। जो इसमें चीजें डाली गई हैं वो आप घर पे बनाएं और अपने बच्चों को और खुद पिए। इंशाल्लाह ताला आपको नजला, जुकाम, खांसी जो सर्दियों में होती है वो बिल्कुल नहीं होगी। तो जी ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगी। वीडियो को लास्ट तक देखने का शुक्रिया। वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और अपना कीमती फीडबैक जरूर दीजिएगा। मैं आपसे फिर मिलूंगी इसी तरह बहुत ही जबरदस्त वीडियोस के साथ। तब तक के लिए अपना और अपने घर वालों का खूब ख्याल रखिएगा। मुझे दुआ में याद रखिएगा। टेक केयर। अल्लाह हाफिज।